हाय गाइस, मैं हूँ उज्जवल और आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एक इन्फिनिटी बाय हार्मन इन्फिनिटी ग्लाइड 501 हेडफोन का एक अनबॉक्सिंग और एंड इस हेडफोन का एक रिव्यू देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये हेडफोन सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊँगा। और इस हेडफोन का साउंड क्वालिटी एंड बेस सब कुछ हमें क्या कितना देखने को मिलता है, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह है इन्फिनिटी ग्लाइड 501 हेडफोन और बैक में दिया हुआ है कुछ स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स। तो कट करते हैं इसका पैक। तो कांची से इस पैक को कट करना पड़ेगा, मेरे पास चाकू नहीं था। इसका पैक बहुत ही टाइट है इसलिए गलत फाड़ दिया है। और यह है इनसाइड में इन्फिनिटी बाय हार्मन हेडफोन। निकलते हैं इसे और ये देख सकते हो इन्फिनिटी का ब्रांडिंग। और इसके नीचे देखते हैं, देख सकते हो चार्जिंग केबल और बहुत लंबा सा एक यूजर मैनुअल है इसके अंदर। तो गाइस सबसे पहले इस हेडफोन का इन एंड फील के बारे में बात करते हैं। तो इस हेडफोन का इन एंड फील हमें बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, बहुत ही कंफर्टेबल एंड बहुत ही कम्पैक्ट है। साइज में थोड़ा सा एकदम नॉर्मल साइज है, थोड़ा भी बड़ा भी नहीं है, थोड़ा छोटा भी नहीं है। एंड ये हेडफोन बहुत ही लाइट वेट है, तो आप बहुत ही आसानी से इसको कैरी कर सकते हो। एंड इसके बाद इसका बिल्ड के बारे में बात करें तो इसका बिल्ड भी बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड बहुत ही हार्ड मटेरियल से बना है। और बाकी इसका एक एडवांटेज की बात करें तो इस हेडफोन में हमें एक स्विच देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप हेडफोन को ऐसे करके बड़ा कर सकते हो और ऐसे करके छोटा कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है। एंड ये हेडफोन हेड में भी बहुत ही कंफर्टेबल लगता है, कोई भी प्रेशर नहीं पड़ता अपने कान में। इस हेडफोन में हमें 1 ईयर का वारंटी देखने को मिलता है और ब्लूटूथ और गूगल असिस्टेंट वाला स्विच देखने को मिलता है। एंड इसका ब्लूटूथ वर्जन की बात करें तो इस हेडफोन का ब्लूटूथ वर्जन हमें 5.0 पे बेस देखने को मिलता है और इसका ब्लूटूथ कनेक्शन भी बहुत ही फास्ट एंड बहुत ही सिक्योर है। एंड इस हेडफोन का बेस भी बहुत ही इंप्रेसिव देखने को मिलता है, बहुत ही स्मूथ एंड बहुत ही इंप्रेसिव बेस। और साउंड क्वालिटी भी एकदम प्रोफेशनली लाउडनेस और सब कुछ मेंटेन करता है। एंड इस हेडफोन का फ्रीक्वेंसी रेंज भी बहुत ही परफेक्ट है। इस हेडफोन में हमें 200 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। ये अप्रॉक्सीमेटली करीब 16 से लेकर 17 घंटा तक चलता है नॉन स्टॉप प्लेइंग म्यूजिक। एंड ये हेडफोन करीब 2 घंटे में चार्ज होता है, लेकिन आप इस हेडफोन को 10 मिनट चार्ज करोगे तो आपको ये करीब 2 घंटे तक बैटरी सर्विस दे देगा। तो इसका चार्जिंग टाइम भी बहुत ही कम है एंड इसमें हमें फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है। और अदर्स इस हेडफोन में हमें एक कमी देखने को मिलता है, जो है इसका स्वीट रेजिस्टेंस। तो इस हेडफोन में हमें स्वीट रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिलता। जब आपका स्विच होगा तो ये उतना अच्छे से रेजिस्टेंट नहीं कर पाएगा। और इस हेडफोन में हमें स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। इस हेडफोन को आप कंसीडर कर सकते हो, ये बहुत ही अच्छा हेडफोन है। इसके अंदर आपको बहुत ही साउंड क्वालिटी, बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी एंड बहुत ही कंफर्टेबिलिटी सब कुछ हमें बढ़िया देखने को मिलता है। और ये हेडफोन आपको अंदर 1,500 के बजट में देखने को मिलेगा। तो ये हेडफोन आप आराम से ले सकते हो, बहुत ही अच्छा, आपको कोई भी डिसअपॉइंटेड फील नहीं होगा, बहुत ही अच्छा है ये। तो गाइस यही था इस हेडफोन का फुल रिव्यू। तो गाइस इस वीडियो को आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, और ऐसे टाइप के आप रिव्यूज़ देखना चाहते हो और अनबॉक्सिंग देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था, तो फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।